सिर्फ 2 हफ्ते और 900 जल्जले। जी हाँ, आपने दुरुस्त सुना, 900। जापान का जनूबी हिस्सा मुसलसल लर्ज रहा है। ज़मीन के नीचे एक खतरनाक खामोश जंग जारी है और माहिरीन खबरदार कर रहे हैं कि ये सिर्फ शुरुआत है। क्या 3 लाख अमवात का खदशा अब हकीकत बनने वाला है? समुंदर से उठती पुरअसरार आवाज़ें, नींदों से महरूम जापानी शहरी और हुकूमत की मेगा जल्जले के खिलाफ इमरजेंसी तैयारियां। जापानी हुकूमत ने मुमकिना मेगा जल्जले से निपटने के लिए तैयारियां कर ली हैं। जापान में हर साल कितने जल्जले आते हैं? जापान में आइंदा सालों में कितना खौफनाक जल्जला आ सकता है? हैरानकुन पेशगोई सामने आ गई है। माहिरीन इस बारे में क्या राय रखते हैं? इस व्लॉग में हम आपको बताएंगे कि कब, कहां और कितना खौफनाक जल्जला जापान को तबाह कर सकता है। आप देख रहे हैं 92 न्यूज़ डिजिटल और मैं हूं फरजाना सिद्दीक। नाजरीन, जनूबी जापान के कम आबादी वाले दूर दराज जजीरों में तकरीबन 2 हफ्तों में 900 से ज़्यादा जल्जले आ चुके हैं, जिसके सबब इन इलाकों के रहायशी ना सिर्फ परेशान हैं बल्कि सोने से भी कासिर हैं। बुध को भी टोकारा के जजायर में जल्जला आया था, जिसकी शिद्दत रेक्टर स्केल पर 5.5 रिकॉर्ड की गई थी। हुक्काम के मुताबिक 21 जून से अब तक इन जजायर पर बार बार जल्जले महसूस हो रहे हैं। ताहम उन जल्जलों के नतीजे में अब तक किसी नुकसान की इतलात सामने नहीं आई हैं और ना ही सुनामी की कोई वार्निंग जारी की गई है। लेकिन हुक्काम ने उन जजायर के रहायशियों को ज़रूरत पड़ने पर अपने घर छोड़ने की तैयारी करने का मशवरा ज़रूर दिया है। इस इलाके के एक मकीन ने मुकामी चैनल MBC को बताया कि हमें यहाँ सोने में भी खौफ महसूस हो रहा है। ऐसा लगता है जैसे ये इलाका हमेशा हिलता रहता है। मुकामी मीडिया के मुताबिक माजी में भी टोकारा में जल्जले आ चुके हैं, लेकिन इतनी बड़ी तादाद में जल्जले के झटकों की माजी में भी कोई मिसाल नहीं मिलती है। जापान एक ऐसा मुल्क है जहां दुनिया में सबसे ज़्यादा जल्जले आते हैं, क्योंकि इस खित्ते में बहुत सारी टेक्टोनिक प्लेट्स आपस में मिलती हैं। एक अंदाजे के मुताबिक हर बरस जापान में तकरीबन 1500 जल्जले आते हैं। टोकारा के 12 में से 7 जजायर पर तकरीबन 700 अफराद आबाद हैं। इन दूर दराज जजायर में हस्पताल भी नहीं हैं और यहाँ से करीब तरीन मुकामी अस्पताल कश्ती के रास्ते 6 घंटों की मुसाफत पर है। आकोसा की जीमा की रिहायशी चीज़ों को आरिकावा ने जापानी अखबार आसाही शंबो को बताया, जल्जले आने से कबल आप समुंदर से एक अजीब सी आवाज़ आती हुई सुन सकते हैं। 54 साला चीज़ों को समुंदर के करीब रहती हैं और अपने शौहर के साथ मिलकर मवेशियों का फार्म चलाती हैं। वो मजीद कहती हैं कि अब सब थक चुके हैं और चाहते हैं कि ये सब बस रुक जाए। आकोसा की जीमा में मकीनों की रिहायशी एसोसिएशन के सरबरा सामो साकामोतो कहते हैं कि यहाँ इतने जल्जले आ चुके हैं कि अब जब जल्जले नहीं भी आ रहे होते तो तब भी हमें महसूस होता है जैसे ज़मीन हिल रही है। यहाँ तो शीमा गांव में जल्जलों से लोगों में इतना खौफ फैल चुका है कि वो सो भी नहीं पाते हैं और हमेशा थके थके रहते हैं। हुकाम ने मीडिया से भी दरख्वास्त की है कि वो इलाका मकीनों को सवालात भेज कर मजीद ना थकाएं। इस हवाले से गांव की वेबसाइट पर एक नोटिस भी मौजूद है जिसमें कहा गया है कि हम आपसे गुजारिश करते हैं कि थोड़ा ख्याल रखें और ज़्यादा इंटरव्यूज़ की दरख्वास्तें ना भेजें। टोकारा जजायर पर कुछ मेहमान खानों ने जल्जलों के सबब सयाहों को कबूल करने से भी इनकार कर दिया है। गांव की वेबसाइट पर कहा गया है कि ये मेहमान खाने जजायर के रिहायशियों के लिए बतौर पनाहगाह भी इस्तेमाल किए जा सकते हैं, जबकि मुल्क में सैकड़ों की तादाद में ये जल्जले ऐसे वक्त में आए हैं जब ये अफवाहें गर्दिश कर रही थीं कि जापान में कोई बड़ा जल्जला जल्द ही आ सकता है। रियोता तसोकी नामी आर्टिस्ट की 1999 में छपने वाली कॉमिक बुक उन अफवाहों की वजह नजर आती है। 2021 में उसके इस नए एडिशन में आर्टिस्ट ने दावा किया था कि अगला बड़ा जल्जला रवां बरस 5 जुलाई को आएगा। उन कयास आराइयों ने कुछ सयाहों को भी खौफ में मुब्तला कर दिया और मीडिया के मुताबिक मुतअद्दिद सयाह उसके सबब अपने ट्रिप्स मनसूख कर चुके हैं। हालिया दिनों में जापान में आने वाले जल्जले ज़्यादा शिद्दत के नहीं थे, लेकिन 2011 में ऐसे ही एक जल्जले के सबब जनूब मशरकी साहिल से सुनामी आया था, जिसमें 18,000 से ज़्यादा अफराद हलाक हुए थे। नाज़रीन, आलमी माहिरीन और जापानी हुकाम दिहाइयों से एक बड़े जल्जले के खौफ में मुब्तला हैं। माहिरीन की पेशगोई के मुताबिक उसमें लाखों अफराद हलाक भी हो सकते हैं।
इस हफ्ते की इब्तिदा में जापानी हुकूमत ने कुछ नए इकदाम भी लिए हैं, जिनमें नए बंकर और नई जल्जला प्रूफ इमारतें बनाना शामिल है, ताकि लोगों को किसी बड़ी आफत के लिए तैयार किया जा सके। नाजरीन, जैसे जैसे जापान में तबाहकुन मेगा जल्जले के इम्कानात के हवाले से तशवीश बढ़ रही है, जापानी हुकूमत ने अपने जल्जले की तैयारी के मंसूबे को अपडेट करने के ऐलानात किए हैं। इसकी वजह यह है कि नानकाई ट्रूफ में एक ताकतवर जल्जले के बढ़ते हुए खतरे से खबरदार किया गया है। हुकूमती पैनल के मुताबिक अब अगले 30 सालों में नॉन काइट ट्रूफ में 7 रेक्टर स्केल या इससे ज़्यादा की शिद्दत के जल्जले के 82% इम्कानात हैं। और ख़तरनाक बात तो ये है कि यह पिछले तखमीना 75% से ज़्यादा है। जापान की जल्जला रिसर्च कमेटी ने खबरदार किया है कि इस तरह के जल्जले के नतीजे में सुनामी के साथ साथ 3 लाख के करीब अमवात हो सकती हैं और 2 ट्रिलियन अमरीकी डॉलर्स तक का नुकसान भी हो सकता है। सबसे पहले जापानी हुकूमत ने सेंट्रल डिजास्टर मैनेजमेंट काउंसिल के तहत 2014 में कौमी तैयारी का मंसूबा मुतारिफ करवाया था, जिसका मकसद जल्जले से होने वाली अमवात को 80% तक कम करना था। ताहम ताज़ा तरीन तखमीनों को मद्देनज़र रखते हुए जापानी हुकाम को अब यकीन है कि मौजूदा मंसूबा हलाकतों में सिर्फ 20% ही कमी कर सकता है। और इसी तनाजुर में अपडेट करदा हिकमत अमली के तहत पुश्तों की तामीर, इनखला के बुनियादी ढांचे को बेहतर बनाना और मज़ीद बाकायदा डिज़ास्टर ड्रिल्स के इनेकाद के लिए कोशिशों में इजाफा किया जाएगा। अपडेट मंसूबे के तहत हुकूमत का मकसद नानकाई ट्रूफ में जल्जले की सूरत में हलाकतों की तादाद में 80% और तबाह होने वाले मकानात की तादाद को 50% तक कम करना है। ख्याल रहे कि जापान दुनिया के उस खित्ते में वाक़या है जहां सबसे ज़्यादा जल्जले आते हैं। तारीखी एदादो शुमार से पता चलता है कि गुज़िश्ता 1400 सालों में तकरीबन हर 100 से 200 साल बाद नानकाई ट्रूफ में एक बड़ा जल्जला आता है। इस खित्ते में तबाहकुन जल्जला आखिरी 1946 में आया था, जिसकी शिद्दत रेक्टर स्केल पर 8.1 और 8.4 के दरमियान रिकॉर्ड की गई थी। नाज़रीन, जापान में आइंदा सालों में कितना खौफनाक जल्जला आ सकता है? हुकूमत की जल्जला तहकीकाती कमेटी का कहना है कि जापान में आइंदा 30 साल के दौरान मेगा क्विक यानी बहुत शदीद जल्जला आने के इम्कानात काफ़ी ज़्यादा है। तहकीक के बाद नतीजा अखज़ किया गया है कि मुस्तकबिल में मेगा क्विक के इम्कानात 80% से तजावुज़ कर चुके हैं। ये वो जल्जला होता है जिसकी शिद्दत 8 या इससे भी ज़्यादा हो। इस तरह का जल्जला जो है वो इंतहाई तबाहकुन ताकत रखता है, जबकि इस जल्जले के बायस सुनामी पैदा होने के भी काफ़ी इम्कानात होते हैं। जापान के बहरुल काहल के साहिल के करीब नानकाई खाई के इलाके में मेगा जल्जले का सबसे ज़्यादा इम्कान है। ये 800 किलोमीटर तवील खाई है जो समुंदर के अंदर है। आपको बताएं कि टोक्यो यूनिवर्सिटी के साबिक प्रोफेसर और एक्सपर्ट कमेटी के सरबरा नाओशी हेराटा ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि हम लोगों से दरख्वास्त करते हैं कि वो तैयार रहें। ये इम्कानात इस बात का इशारा है कि किसी भी वक्त जल्जला आना हैरत की बात नहीं होगी। जल्जला तहकीकाती मरकज़ हर साल 1 जनवरी के डेटा की बुनियाद पर जापान के इर्द गिर्द फॉल्ट लाइन्स और समुद्री इलाकों में जल्जलों के इम्कानात का तखमीना अपडेट करता है। जबकि ये भी मालूम हुआ है कि जापान खाई और चशीमा खाई में मेगा जल्जले के इम्कानात बढ़ गए हैं, जबकि तोकाची के साहिल से 8.6 शिद्दत के जल्जले का 20% इम्कान मौजूद है। आपको बताएं कि 2 टेक्टोनिक प्लेट्स की हरकत के सबब मुमकिन जल्जला आ सकता है। फिलिपाइन सी प्लेट आहिस्ता आहिस्ता इस बड़े आज़मी प्लेट के नीचे सिरक रही है जिस पर जापान वाक़या है। जब ये प्लेटें हरकत करती हैं तो एक दूसरे से जुड़ जाती हैं और वक्त के साथ साथ तवानाई जमा होती रहती है। जब ये प्लेटें अपनी जगह से आज़ाद होती हैं तो ये तवानाई अचानक खारिज होती है, जो मेगा जल्जले का सबब बन सकती है। गुज़िश्ता साल अगस्त में जापान मेट्रोलॉजिकल एसोसिएशन ने 2011 के तोहोको जल्जले और सुनामी के बाद पहली बार मेगा जल्जले का अलर्ट जारी किया और नानकाई ट्रूफ में बड़े जल्जले के बढ़ते हुए इम्कान के बारे में भी खबरदार किया था। नाज़रीन, जापान में समुंदर के नीचे मेगा क्विक का बम फटने के करीब है। घड़ी की टिक टिक तेज होती जा रही है। यह सिर्फ जापान का मसला नहीं है, पूरी दुनिया खतरे के दहाने पर खड़ी है। क्या दुनिया कुदरत के मेगा क्विक से निपटने के लिए तैयार है या फिर एक और सानहा तारीख में लिखा जाने वाला है? आप जापान में आने वाले मेगा क्विक और जल्जलों के बारे में क्या राय रखते हैं? कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। मुझे दे इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।